is Pooja Singhal and I again welcome you to the channel Road to Labhasna. And today it's time for the current affairs for the third week of March. It's again a revision time as we have already covered these current affairs on an academy's portal. So here we are just going for a revision and a little bit of promotion. So this is my YouTube channel. You can type in Road to Labhasna and can subscribe to this channel जिससे कि नई videos का link और notification आपको मिल जाए और कोई video miss नहीं हो. Second one comes, this is the link for Telegram channel. Telegram में अनवित अग्रवाल if you will type. So एक channel जो group आएगा Telegram का, वहाँ पे you can ping us if you have any issues regarding your preparation, your strategy, या फिर जो ये current affairs है इनके regarding कोई doubt है, so you can ping us on this Telegram channel. Then comes an Academies Plus subscription. So the referral code is Anvit Agarwal. And how to maximize your discount on an Academies Plus subscription up to 20 to 25. कैसे आप अपने credits use करके discounts maximize कर सकते हैं. So for that you can ping us on WhatsApp number given here. So let's start now. First question of the day. Yakshagana is associated with which state of India? कहाँ से associated है Yakshagana? Karnataka, Kerala, Tamil Nadu या फिर Telangana? So I hope strategy कोई भूला नहीं होगा और अपनी वीडियो पॉज आप करेंगे और पॉज करके आंसर करेंगे. एंड फॉर द लॉन्ग स्टेटमेंट वन, ये तो स्टैटिक क्वेश्चन है और इसके लिए जस्टिफिकेशन की जरूरत नहीं है. जिस क्वेश्चन के लिए आपको जस्टिफिकेशन की जरूरत है, प्लीज राइट द एक्सप्लेनेशन व्हाई यू आर एलिमिनेटिंग दैट क्वेश्चन सो दैट यू फील मोर कॉन्फिडेंट अबाउट इट. सो हियर द करेक्ट चॉइस इज कर्नाटका. कर्नाटका से रिलेटेड है यक्षगान. There you have the detail explanation. Over 900 Yakshagana scripts are digitized. Digitization हुआ है through the voluntary community efforts. Yakshagana is a traditional theatre है, theatre form है Karnataka की. So next question for the day is talking about Nikshay Poshan Abhiyan. So क्या है ये? It is a direct benefit transfer (DBT) scheme for nutritional support to TB patients. दूसरा स्टेटमेंट बोल रहा है इट इज अ सेंट्रल सेक्टर स्कीम बाय मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर. सो क्या इसके बारे में सही है? एक और चीज फिर से मैं आपको याद दिला दूं, करेक्ट इनकरेक्ट के स्टेटमेंट ध्यान से पढ़ने हैं. क्वेश्चन स्टेटमेंट पहले पढ़ना है और बाद में आपको इसके मेन स्टेटमेंट्स पढ़ने हैं. और जब ये आप पढ़ोगे तो इसे हाईलाइट करोगे और मार्क करते टाइम भी याद रखना है कि क्वेश्चन एग्जैक्टली पूछ क्या रहा है. ये सिर्फ जो हमने पढ़ा है वही नहीं मार्क करना है, जो क्वेश्चन पूछ रहा है आपको वो मार्क करना है. सो हियर let's see what is the correct choice. Here the correct choice again is correct option puch raha hai aapse. So ye sahi hai, it is a direct benefit transfer scheme kiske liye? TB patients ke liye. Par ye central sector scheme nahi hai, it is centrally sponsored scheme. So central sector aur sponsored ka difference humne kal bhi apni video mein dekha tha. Bahut sare logo ne comment karke bataya bhi tha what is the difference between central sector and centrally sponsored. So if you have any issues about this, you can ping us on the Telegram channel. This is the detailed explanation and moving on to the next one. It says nano composite coatings. So consider the following statements about nano composite coating. The coatings withstood 1000 hours of salt spray corrosion without degradation when compared to the conventional wear resistant coatings. Agar isse compare kiya jaye to 1000 hours of salt spray corrosion, matlab ki corrosion se 1000 hours tak bach sakti hai ye coating. दूसरा स्टेटमेंट बोलता है नैनो कंपोजिट कोटिंग्स आर फॉर्म बाय मिक्सिंग टू और मोर डिसिमिलर मटेरियल्स. कैसे बनती है? दो या दो से ज्यादा डिसिमिलर मटेरियल्स को मिला के एट नैनो स्केल टू इंप्रूव द फिजिकल केमिकल फिजियोकेमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ द न्यू मटेरियल. नए मटेरियल की ये सारी प्रॉपर्टी इंक्रीज करने के लिए या फिर उनको बढ़ाने के लिए. सो हियर this option is one, this is not Q, this is one only. So correct choice क्या है? दोनों statement बिल्कुल सही है इसके बारे में. ये 1000 hours तक का corrosion दे सकता है और ये कैसे बनती है ये statement भी बिल्कुल सही है. So you have C as the correct choice. And in the next slide you have the detailed explanation about this nano composite coatings. So you can read the explanation and come back to us via any of the three modes given below. सो यूट्यूब के अंदर आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, टेलीग्राम में भी मैसेज कर सकते हो और ये आप व्हाट्सएप नंबर पे भी पिंग कर सकते हो. सो नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर द डे इज इंडियन कल्चर पोर्टल. सो द कंसीडर फॉलोइंग स्टेटमेंट्स अबाउट इंडियन कल्चर पोर्टल. क्या बोल रहा है इसके बारे में? द इंडियन कल्चर पोर्टल वॉज एनविजन बाय डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी. दूसरा बोलता है इट इज अ पार्ट ऑफ प्राइम मिनिस्टर्स डिजिटल इंडिया इनिशिएटिव. थर्ड बोलता है इट इज द फर्स्ट गवर्नमेंट ऑथराइज्ड पोर्टल
where knowledge and cultural resources of various organizations are now available in public domain. तो आपको मार्क करना है सही जवाब. प्लीज पॉज कीजिए वीडियो और ट्राई टू आंसर दिस क्वेश्चन एंड ट्राई टू एलिमिनेट दी ऑप्शंस. जैसे कि हम इस क्वेश्चन को देख लेते हैं. अगर वी फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी टेल यू द करेक्ट चॉइस. हियर द करेक्ट चॉइस इज सेकेंड एंड थर्ड. नाउ जिसको ये पता है कि ये डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी का नहीं है एंड यू विल एलिमिनेट दिस ऑप्शन स्ट्रेट अवे. सो ऑन द बेसिस ऑफ दैट यू कैन एलिमिनेट दीज टू ऑप्शंस. सो दो ऑप्शन आपके एलिमिनेट हो जाएंगे. यू आर नाउ 50-50. जब भी आप 50-50 प्रोबेबिलिटी पे पहुंच जाओ दैट मीन्स अगर आप चार में से दो ऑप्शंस एलिमिनेट कर पा रहे हो आपके पास सिर्फ दो ऑप्शंस ही रहते हैं. सो यू हैव टू मार्क देम 100%. 50-50 वाले क्वेश्चंस नहीं छोड़ने हैं. उसकी प्रैक्टिस कैसे करनी है अभी जब आप मॉक्स देते हो. सो मॉक्स के अंदर भी जो आपको क्वेश्चंस मेंशन करने हैं कि कौन से आपके 50-50 एलिमिनेट हो पाए थे और उन 50-50 में से कितने आपके सही हुए हैं और कितने आपके गलत हुए हैं. सो ये एनालिसिस अगर आप अभी से मॉक में करोगे सो इट विल बी वेरी बेनिफिशियल फॉर यू. यू विल बी मोर कॉन्फिडेंट इन द एग्जाम व्हाइल मार्किंग दीज 50-50 क्वेश्चंस. ठीक है. So this is the detailed explanation about it and you can read it and come back to us in case you have any issues. Moving on to the other question, it says which of the following company has gone live with the project Baseline website for COVID. Baseline website se kaun si company live hui hai? National Informatics Center, NIC, government ki website, Microsoft, Verily ya Alphabet Link. So here the correct choice is Verily. Verily Google की जो एक parent company है Alphabet उसी की है subsidiary है ये Verily. So इसी ने ये website launch की है project baseline website launch की है for COVID-19 testing. और Verily है क्या life sciences और healthcare की subsidiary है. Own कौन करता है Google की parent company Alphabet जिसके बारे में हमने अभी बात की. So this way we are done with this question again and the next question says which article of Indian Constitution allows the President to nominate members to Rajya Sabha? President कौन से article के through Rajya Sabha के अंदर members nominate कर सकते हैं? 80, 81, 78 या फिर 72. काफी close choices हैं और कई बार ऐसे आपको मिल भी सकती हैं काफी close choices. So here the correct choice is option A. Article 80 के through President nominate कर सकते हैं Rajya Sabha में members. यहाँ लिखा हुआ है Article 80 of the Indian Constitution. और प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया 12 मेंबर्स नॉमिनेट कर सकते हैं राज्यसभा में. सो ये क्वेश्चन पॉलिटी से रिलेटेड है. पॉलिटी के आर्टिकल्स भी कई बार पूछ लिए जाते हैं किसी स्टेटमेंट में लगा के पूछ लेता है अलग से नहीं तो किसी क्वेश्चन का एक स्टेटमेंट किसी आर्टिकल से रिलेटेड बना देते हैं. सो आर्टिकल्स भी रिविजन करने बहुत ज्यादा जरूरी है. स्पेशली एक एक आर्टिकल नहीं रटा जाता है तो आप ग्रुप्स में याद कर सकते हो. फॉर एग्जाम्पल राइट टू आप कहाँ से आप देखते हो कि इक्वालिटी कहाँ से कहाँ तक शुरू हो रहा है कहाँ पे खत्म हो जाएगा. उसके बाद आप अपने याद कर सकते हो कि जो 52 तक है वो आपके दूसरे वाले आर्टिकल्स हैं. सो ऐसे करके आप इन्हें ग्रुप वाइज करके याद कर सकते हो कहाँ से कहाँ तक सुप्रीम कोर्ट का चलता है कहाँ से कहाँ तक हाई कोर्ट का है कहाँ से कहाँ तक के नंबर्स पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस के हैं. सो ऑन द बेसिस ऑफ दैट अगर आपको स्टार्टिंग और एंड पॉइंट याद है सो बहुत सारे ऑप्शंस इस बेसिस पे भी एलिमिनेट हो जाते हैं. तो एटलीस्ट ग्रुपिंग तो आपको पता होनी चाहिए कि कहाँ से कहाँ तक ये कैसे आर्टिकल्स डिवाइडेड. नेक्स्ट अप इज एक्सोप्लैनेट. सो इट इज एन एक्सोप्लैनेट और एक्स्ट्रा सोलर प्लैनेट इज अ प्लैनेट दैट रिवॉल्व्स अराउंड द सन. सन के चारों तरफ चक्कर काटता है. दूसरा स्टेटमेंट बोलता है रिसेंटली वास्प 76b इज सेट टू हैव बीन विटनेसिंग आयरन रेन व्हेन द मेटल वेपर कंडेंसेस इनटू क्लाउड्स. तीसरा है वास्प 76b इज अ ह्यूज गैस प्लैनेट दैट इज ट्वाइस द विड्थ ऑफ जुपिटर. जुपिटर से डबल चौड़ा है. सो यू नीड टू फाइंड आउट क्या सही जवाब है इसके अंदर आउट ऑफ दीज गिवन ऑप्शंस. सो हियर द करेक्ट चॉइस इज ऑप्शन बी फर्स्ट स्टेटमेंट ओनली. क्यों? क्योंकि इसने पूछा है इनकरेक्ट. इनकरेक्ट पूछा है और फर्स्ट स्टेटमेंट इनकरेक्ट है. सन के अराउंड नहीं स्टार के अराउंड चक्कर लगाएंगे वो. और जिसका भी इनकरेक्ट की वजह से गलत हुआ अपना काउंटर बढ़ा लें एंड मेक श्योर आफ्टर द एंड ऑफ दिस वीडियो राइट डाउन योर स्कोर इन द कमेंट सेक्शन सो दैट यू कैन ऑल्सो ट्रैक योर प्रोग्रेस लाइक डे बाय डे यू कैन ट्रैक योर प्रोग्रेस विद द हेल्प ऑफ दी स्कोर्स मेंशन इन द कमेंट सेक्शन. देयर यू हैव द डिटेल एक्सप्लेनेशन. एक्सोप्लैनेट रिवॉल्व्स अराउंड द स्टार नॉट अराउंड द सन. सो नेक्स्ट अप यू हैव Danube River. So the canal intends to connect the Danube, Oder and Elbe rivers
and thus provide another navigable link from Black Sea to North and Baltic Seas. क्या ये सही है कि जो कैनल इन तीनों को कनेक्ट कर रहा है रिवर्स को वो एक और नेविगेबल लिंक प्रोवाइड करेगा ब्लैक सी से नॉर्थ सी और बाल्टिक सी की तरफ. दूसरा स्टेटमेंट कहता है एनवायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस फ्रॉम अक्रॉस सेंट्रल ईस्टर्न यूरोप हैज अप्रिशिएटेड अ मेजर प्रोजेक्ट इंटेंडिंग टू लिंक दीज थ्री रिवर्स. ये जो प्रोजेक्ट है इसको अप्रिशिएट किया गया है ईस्टर्न यूरोप की तरफ से. जो एनवायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशन हैं उन्होंने इसको अप्रिशिएट किया है इस प्रोजेक्ट को. सो वॉट इज द करेक्ट चॉइस गाइज, प्लीज पॉज द वीडियो एंड ट्राई टू आंसर. लेट मी शेयर द आंसर हियर. द करेक्ट चॉइस इज ऑप्शन बी, क्योंकि इनकरेक्ट पूछा है. फिर से इनकरेक्ट गलत करने वालों का काउंटर एक और बढ़ गया है एंड दिस इज बैड. हर दिन अगर आपके काउंटर ये कम नहीं होता है इनकरेक्ट में, आप कितने गलत कर रहे हो. सो यू नीड टू चेंज, वर्क अपॉन योर स्ट्रैटेजी. सो सेकेंड ऑप्शन इज करेक्ट चॉइस, क्योंकि सेकेंड ही गलत है. ये लोग अप्रिशिएट नहीं कर रहे हैं इस प्रोजेक्ट को. क्यों नहीं कर रहे हैं? ये डिजास्टर की तरफ भी ले जा सकता है. जो इसका शेप बना है वाई शेप जो बनेगा कैनल का, सो इट्स नॉट गुड. इसी की वजह से इसको अप्रिशिएट नहीं किया जा रहा है, क्रिटिसाइज किया जा रहा है. नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर द डे इज टॉकिंग अबाउट मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस रिसेंटली साइंड अ कॉन्ट्रैक्ट विद विच इंडस्ट्री फॉर प्रोड्यूसिंग लाइट मशीन गन्स. मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने किस इंडस्ट्री के साथ लाइट मशीन गन्स बनाने का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है अभी? सो यूएसए के साथ, इसराइल वेपन इंडस्ट्री के साथ, या फिर मेक इन इंडिया के अंदर कोई इंडिजीनियस कंपनी है हमारी इंडिया में उसके साथ, या फिर रशिया की वेपन इंडस्ट्री के साथ, किसके साथ साइन किया है? सो यू हैव टाइम एंड पॉज द वीडियो. द करेक्ट चॉइस इज इसराइल वेपन इंडस्ट्री के साथ साइन किया है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने रिसेंटली, एंड दे साइन अ कॉन्ट्रैक्ट विद इसराइली वेपन फॉर प्रोक्योरिंग लाइट मशीन गन प्रोक्योर करने के लिए ये कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है. सो यू हैव द नेक्स्ट क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन विच इज टॉकिंग अबाउट इंडो यूएस साइंस एंड टेक्नोलॉजी फोरम IUSSTF. इसके बारे में बात करते हैं. फर्स्ट स्टेटमेंट बोलता है द डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी गवर्नमेंट्स ऑफ इंडिया एंड द यूएस डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट्स आर द रिस्पेक्टिव नोडल डिपार्टमेंट्स. इसके जो नोडल डिपार्टमेंट्स हैं ये इतने सारे हैं कि DST भी है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी है, यूएस डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट्स भी है, ये सब इसके नोडल डिपार्टमेंट्स हैं. नेक्स्ट स्टेटमेंट बोलता है इट इज एन ऑटोनॉमस यूनिलेटरल ऑर्गेनाइजेशन फंडेड बाय इंडियन गवर्नमेंट. इसको सिर्फ इंडियन गवर्नमेंट फंड कर रही है, ये यूनिलेटरल है. So you need to find out the correct choice for this question. So what is the correct one? Option A is the correct answer. That means statement 2 incorrect hai. Kyun? Kyunki ye bilateral organization hai, isko sirf Indian government nahi fund karti hai, US government bhi fund kar rahi hai. And statement first is totally correct. Ye hi iski nodal departments hai, itne mention jo hai, DST ho gaya, Government of India and US Department of States. This is the detailed explanation which you can read by pausing the video, and if you find any issues or discrepancy you can ping us and reach out to us via any of the mediums provided below. And yes, if you like the video give me a thumbs up. Next question is talking about green companies core rating. It says the green companies rating system has been developed by Confederation of Indian Industry, CII develop karti hai. It is the first of its kind in the world holistic framework that evaluates the companies on environmental friendliness of their activities using a life cycle approach. ये पहला है जो कि ऐसा use करता है life cycle approach के basis पे environmental friendliness evaluate करता है. Third बोलता है ratings provided by this system will remain valid for 5 साल. जो ये rating देता है वो green को rating वो 5 years तक valid है. So what is the correct choice? क्या option सही है इसमें से, क्या statement सही है और क्या गलत है? सो अब देखिए, पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है. ये देता कौन है? कॉन्फेडरेशन इंडियन इंडस्ट्री, CII. दूसरा स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है, ये फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड है इस वर्ल्ड में. थर्ड स्टेटमेंट गलत है क्योंकि ये 5 years तक के लिए वैलिड नहीं रहता, इट इज वैलिड ओनली फॉर 3 years. दैट इज वाई थर्ड स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट. थर्ड गलत होते ही आपके ऑप्शन आ जाते हैं 1 and 2. अगर सिर्फ एक स्टेटमेंट भी आपको पता है तो उसके बाद अगर आप थर्ड सिर्फ एलिमिनेट कर पाते हो तो भी आपके पास 50-50 चांस है, और 50-50 तो मार्क करना ही है. सो हियर दिस इज द करेक्ट चॉइस एंड देयर यू गो फॉर द डिटेल एक्सप्लेनेशन गाइस. नेक्स्ट क्वेश्चन ऑन स्क्रीन इज टॉकिंग अबाउट कोल बेड मीथेन. व्हाट इज कोल बेड मीथेन? सो इट इज एन कन्वेंशनल फॉर्म ऑफ नेचुरल गैस फाउंड इन कोल डिपॉजिट्स ऑफ कोल सीम्स. कन्वेंशनल फॉर्म है या अनकन्वेंशनल है, ध्यान से सोच के मार्क करना है.
India has the fifth largest coal reserves in the world, and this coal bed methane has been looked at an alternative fuel with significant prospects. इसको clean alternative fuel की तरह देखा जाता है. So what is the correct choice, guys? Pause the video and there you have the correct answer. This option B is the correct choice. That is second statement is perfectly fine. India fifth largest coal reserve है और CBM को हम as a clean alternative fuel देखते हैं. But why first statement is incorrect? Because it is an unconventional form of natural gas, not the conventional one. And then you have the detailed explanation about this. What are conventional resources or what are non-conventional ones? So if you have any issues about the basic pillars, so you need to go back and revise your NCERT concepts. Tabhi bhi agar basic pillar mein ya kisi definition mein basic problem aata hai, so you can ping us on Telegram, WhatsApp or YouTube comment section. Next question is talking about some schemes. Match करना है आपको कौन सी स्कीम का क्या काम है. सौभाग्य स्कीम, उदय एंड उजाला, ये तीन स्कीम है. इसके बारे में आपको मैपिंग करनी है कि ये डेफिनेशन इनकी सही है या नहीं है. सो यू प्लीज टेक योर टाइम एंड देन ओनली मार्क द करेक्ट चॉइस. हियर क्या सही है इनमें से, फर्स्ट स्टेटमेंट, सेकेंड या थर्ड. सो हियर लेट मी शेयर यू द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन टू एंड थ्री. क्योंकि इस क्वेश्चन में इनकरेक्ट पूछा है तो क्या इनकरेक्ट है, सेकेंड स्टेटमेंट इनकरेक्ट है और थर्ड. फर्स्ट का डेफिनेशन बिल्कुल ठीक है. सौभाग्य स्कीम क्या है, टू प्रोवाइड इलेक्ट्रिसिटी एक्सेस ओवर 40 मिलियन फैमिलीज इन द कंट्री. व्हाट इज उदय, ये इंटरचेंज किया गया है. उदय क्या है, टू एनविसेज डेवलपमेंट ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर, रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर का डेवलपमेंट एंड अवेलेबिलिटी ऑफ 24/7 पावर फॉर एन अफोर्डेबल प्राइस. एंड व्हाट इज उजाला, efficient lighting, enhance awareness on using efficient equipment which reduce electricity bills. कैसे reduce करने हैं इसके बारे में promote करना, efficient lighting और awareness देना. So that is उजाला. So electricity से related multiple schemes हैं. अगर ऐसे करके पूछ लेगा तो बहुत confusion हो जाएगा. Definitions exactly नहीं पता है. Data tweak कर सकता है कि 40 million families हैं या 90 million है, 60 million है. So data tweak करके पूछा जा सकता है. That is the reason. कुछ चीजें जो मिलती जुलती सी चीजें होती हैं वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है कि आप उनमें डिफरेंशिएट कर पाओ. देयर यू हैव द डिटेल्ड डेफिनेशन हियर. नेक्स्ट इट्स अबाउट IUCN कंसर्न्ड लिस्ट. सो अ लीस्ट कंसर्न स्पीसीज क्या होती है, इट इज अ स्पीसीज दैट हैज बीन कैटेगराइज्ड बाय IUCN एज इवेल्युएटेड एज लेस फोकस. लीस्ट कंसर्न मतलब उस पर लेस फोकस दिया जाएगा. सेकेंड बोलता है वर्ल्ड स्पैरो डे इज एन इनिशिएटिव स्टार्टेड बाय IUCN. वर्ल्ड स्पैरो डे किसने स्टार्ट किया था, IUCN ने. सो क्या है सही जवाब इसके अंदर. फॉर दिस द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन डी, दैट इज नन. कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है. क्यों सही नहीं है, क्योंकि लेस फोकस नहीं होता, आप उस पर बिल्कुल फोकस नहीं देते हो, वो होती है लीस्ट कंसर्न स्पीसीज. क्या है लीस्ट कंसर्न स्पीसीज, इज स्पीसीज दैट हैव बीन कैटेगराइज्ड बाय IUCN एज इवेल्युएटेड as not being a focus of species. कोई focus नहीं दिया जाता. और जो ये world sparrow day है about second statement, वो क्यों गलत था, क्योंकि वो IUCN नहीं start किया था. किसने start किया है, Nature Forever Society of India, NFS of India ने वो start किया है. world sparrow day कब होता है, every year 20th March को world sparrow day observe किया जाता है to raise awareness about this bird. So next, what is the name of the recently developed variety of cotton? Again, biofortification या organic crops के जब नाम आ जाते हैं, so please again I'm repeating, consolidate your notes. जितने भी biofortified crops या फिर genetically modified crops आपने पढ़ी हैं, उनको एक जगह please mention कर लो कि कौन सा नाम किस crop का है. Matching में भी पूछ सकता है या कोई एक statement अलग से बन के आ सकता है जो कि आपकी elimination में help कर सकता है. सो कॉटन का नाम क्या है, नया रिसेंटली डेवलप कॉटन क्या है, टिकरिया मैक्रोडोंटा, व्हाइट फ्लाइज रेजिस्टेंट, अमेरिकन बोलवर्म रेजिस्टेंट या पिंक बोलवर्म रेजिस्टेंट. सो द करेक्ट चॉइस हियर इज ऑप्शन बी, विच इज व्हाइट फ्लाइज रेजिस्टेंट. एक नया हमारा कॉटन का वेराइटी डेवलप हुआ है. किसने किया है, NBRI, नेशनल बोटानिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट लखनऊ हैज डेवलप्ड व्हाइट फ्लाइज रेजिस्टेंट वेराइटी ऑफ कॉटन. जो कि कॉटन हमारी ऐसी क्रॉप है जो कि व्हाइट फ्लाइज से सबसे ज्यादा हिट होती है. 2/3 ऑफ द कॉटन क्रॉप डिस्ट्रॉय हो गई थी व्हाइट फ्लाइज से पंजाब में 2015 में. सो हियर इट इज डेवलप्ड. नेक्स्ट
about Sustainable Development Solution Network of UN. So World Happiness Report published करता है कौन? SDSN for UN. SDSN published करता है World Happiness Report. Second statement क्या कहता है? India's rank dropped to 144 as compared to last year's rank. Last year 140 थी, इस बार 144 हो गई, drop हो गई India की rank. थर्ड स्टेटमेंट बोलता है मार्च 20 वॉज डेजिग्नेटेड एज वर्ल्ड हैप्पीनेस डे बाय यूएन जनरल असेंबली. यूएन जनरल असेंबली ने मार्च 20 को वर्ल्ड हैप्पीनेस डे डेजिग्नेट किया हुआ है. सो व्हाट इज द करेक्ट चॉइस फॉर दिस क्वेश्चन? क्या है सही जवाब इन चारों में से? सो योर द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन डी. क्यों ऑप्शन डी? क्योंकि ये इनकरेक्ट पूछ रहा है, करेक्ट नहीं पूछ रहा है. इनकरेक्ट का काउंटर बढ़ाने वाले लोग अपना काउंटर बढ़ा दें प्लीज, नो चीटिंग. So, इसके अंदर कोई भी इनकरेक्ट नहीं है, तीनों स्टेटमेंट्स बिल्कुल करेक्ट है. देयर यू हैव द डिटेल एक्सप्लेनेशन अबाउट इट एंड वी विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. नो, देयर इज नो मोर क्वेश्चन फॉर दिस वीक एंड वी हैव सम लिटिल इंफॉर्मेशन अबाउट अदर इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ऑन विच वी हैव नॉट प्रिपेयर्ड द क्वेश्चंस. सो यू कैन गो एंड ट्राई टू एक्सप्लोर दीज टॉपिक्स एज वेल, बट द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वी हैव ऑलरेडी कवर्ड. So thank you so much for this video and please if you like the video give me a thumbs up. कोई कंजूसी नहीं चलेगी. और सब्सक्राइब भी कर दो जिससे नोटिफिकेशन मिलता रहे और मुझे हर दिन आपको व्हाट्सएप और टेलीग्राम में ये वीडियो ना भेजनी पड़े. सो सब्सक्राइब जिससे आपको नोटिफिकेशन आए और मिस ना हो. एंड शेयर इट विद योर न्यू फ्रेंड्स जो नई तैयारी करने वाले हैं, जिनको नहीं पता है अभी इस चैनल के बारे में. सो शेयर इट विद देम बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग. And thank you so much for watching. See you tomorrow, hopefully with CSAT.